नाना है, अगर नाना आया है तो कुछ सुना कर जाएगा, इसलिए हमने सोचा यहाँ आकर फरमानी का गाना सुने। मुझे काफी अच्छा लगा फरमानी का गाना। इंडिया आइडल से भी होकर आई है, किस बार अपने टैलेंट के दम से। ऐसे टैलेंटेड लोगों को सपोर्ट करना चाहिए, लेकिन कोई नहीं, बस गंदी वीडियो देखने की आदत हो गई है। वर्षों से गलत वीडियो देखने की आदत हो गई है, गलत वीडियो देखने का नशा चढ़ा है, इसलिए हमने नशे के ऊपर वीडियो बनाया है। याद नहीं आ रहा डायलॉग, इसलिए ये सब बोल रहा हूँ। जा रहा हूँ, तेज बोलूंगा तो लोग कहेंगे तेज बोल करता है यार मेरा, हर एक से वफा करता है। ओ पता नहीं जी कौन सा नशा करता है। अरे मैं बताता हूँ कौन सा नशा करता है। साला नगद का पीता है, उधारी में आता है, किसी के सामने बस न चले तो अपने बीबी बच्चों को मारता है। सस्ता बीड़ी पीता हूँ, मुझसे बात आती है, बोल शादी करेगी क्या? अच्छा है, जा रहा हूँ। अभी और भी वीडियो आपको देखने को मिलेगा, और भी आवाज सुनने को मिलेगा, वीडियो से मत जाना, ठीक है? दे पीछे मारा जग जानदा, पर मेरे लिए मरदा। मैं ओदे पीछे मारा जग जानदा, पर मेरे लिए मरदा। कदी इस बुल दे, कदी उस बुल दे, यार मेरा तितलिया वर्गा, यार मेरा तितलिया वर्गा, यार मेरा तितलिया वर्गा। ओ पता नहीं जी कौन सा नशा करता है, यार मेरा हर एक से वफा करता है। ओ पता नहीं जी कौन सा नशा करता है, यार मेरा हर एक से वफा करता है। छुप छुप के बेवफैया वाले दिन चले गए, आंखों में आगे डाल के दागा करता है। मैं जानती तू मेरे नानी वाली नी कोई, तेरी प्यास मिटावा मैं पानी नी कोई। मेरे सामने ही दाड़ता वे होर कुड़ियां, अखदा नी शर्म दा पर्दा। कदी इस बुल दे, कदी उस बुल दे, यार मेरा तितलिया वर्गा, यार मेरा तितलिया वर्गा, यार मेरा तितलिया वर्गा। अक दा सूरज है, अक दा बादल है, लोकां ने समझाया वे जन्नी ते पागल है। मैं फिर भी मरती रही, हुण प्यार करती रही, ये नीला पीला सुरमा नी ये कौन दा काजल है। मैं जानती तू मेरे नानी वाणी नी कोई, तेरी प्यास मिटावा मैं पानी नी कोई। मेरे सामने ही दाड़ दावे होर कुड़ियां, अखदा नी शर्म दा पर्दा। कदी इस बुल दे, कदी उस बुल दे, यार मेरा तितलिया वर्गा, यार मेरा तितलिया वर्गा, यार मेरा तितलिया वर्गा। यार मेरा तितलिया वर्गा, यार मेरा तितलिया वर्गा, यार मेरा तितलिया वर्गा, यार मेरा तितलिया वर्गा। अगर मैं आज बॉलीवुड को छोड़कर आया हूँ तो आप सभी के प्यार के लिए मैं चाहता हूँ यार कि आप लोग इस चैनल को जितना हो सके सब्सक्राइब कर पूरे हिंदुस्तान नहीं पूरे वर्ल्ड का सबसे नंबर 1 चैनल बना दीजिए। क्योंकि आंसू बच्चन बहुत मेहनत करते हैं और फरमानी बहन तो अथा मोहब्बत करती है। अपने चाहने वालों से हम तो यही कहना चाहते हैं कि आप लोग हमारे इस वीडियो को खूब शेयर करो। अरे बाबा कैसा बात करता है।
मेरे छोटे छोटे बेटे को मैं छोड़ कर आया है। एक मेरा छोटा वाला बेटा ये बड़ा होके आंसू बच्चन बन गया है। ए तू इधर आ रे, इधर आ। अरे इसको देखो, ये कितना बड़ा ढोलक बन गया है। मैं अपने बेटे को, अपने छोटे छोटे बच्चों को बहुत बड़ा सिंगर बनाएगा साहब। लेकिन आप लोगों को वीडियो शेयर करनी पड़ेगी, शेयर करनी पड़ेगी। दिस इज खिलाड़ी अक्षय कुमारी और 11 सस्ती छत्ता मदन गोपाला, पराठे वाली गली, चांदनी चौक है। शाहजहां ने मुमताज के हाथ में ताजमहल बनवा दिया, लेकिन सालों तुम लोग एक संडास नहीं बनवा सकते। ए पूरा इधर इधर आ, हमें साले बस यही सब करते रहियो, बस ढोल बजाते रहियो, बस बताइयो कि कभी की वीडियो को शेयर कर दे। वाह भैया, बस लड़की का चक्कर है सब। ये देखो कैसे लड़की बन रहा हूँ, अब तो शेयर कर दे यार। प्रोग्राम खत्म होने से पहले अगर कोई भी व्यक्ति हमारे वीडियो को छोड़कर गया तो बाद में ये ना कहना कि कितने दिन पर वीडियो डालते हो। अगर हमारे चैनल पर आए हो तो लाइक और शेयर भी कर देना, क्योंकि अपने लाइफ में पहली बार ये आज प्राण लड़की का रूप धारण किया है। ये वो जो सुनी आप लोगों ने वास्तव में रियल है। ये हमारा छोटा बच्चन भाई है। अरे ये तो शुक्र करो कि भाई के बाल बहुत बड़े हो गए, नहीं मिला, आज कटवा दूंगा। लेकिन भाई ये जो गाना फरमानी बहन का आप लोगों ने सुना है, न जाने कौन सा नशा करता है, अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना। इस गाने को सुनने के बाद आप लोग भी कहेंगे कि मजा आ गया, कि इस गाने में इतने कीटाणु है, इतने विटामिन है। गौर तो सुनना, बोल मीठा खाना भूल जाओगे गन्ना चूस के।